तो हेलो गाइस, मैं आ चुका हूँ अपने डेयरी फार्म में मिल्किंग करने के लिए, जो मैं रोज़ डेली इतने टाइम आता हूँ। तो गाइस मैं दिखाते हैं अपने डेयरी फार्म को। ये मेरा छोटा सा बच्चिया है, पिल्ला। ये मेरा डेयरी फार्म। सो गाइस कैसा लगा आप सबको, आप बताना।